हेलो फ्रेंड्स, मैं राजेंद्र भल्ला फ्रॉम वन केयर फॉर ऑल डिसीज़। आज मैं बात करूँगा लंग कैंसर के बारे में। जिन लोगों को कोल्ड एंड कफ होता है और अस्थमा होता है, उनका जो कैंसर लंग कैंसर होने का रिस्क होता है वो बढ़ जाता है। इसी तरीके से जो स्मोकिंग करते हैं उनके बारे में भी कहते हैं कि उनका जो लंग कैंसर का रिस्क है वो बढ़ जाता है। लंग कैंसर के रिस्क को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, हम स्मोकिंग रोकने के लिए, बंद करने के लिए बोलते हैं। तो जो कोल्ड एंड कफ और अस्थमा है, हम इसको ठीक करके लंग कैंसर के चांसेस को कम करने की कोशिश क्यों नहीं करते। तो एक्चुअल सिचुएशन ये है कि कोल्ड एंड कफ और अस्थमा का कोई इलाज ही नहीं है, और जो इलाज करते हैं उससे बीमारियां बढ़ती हैं कम होने की जगह। और जिन लोगों से कोल्ड एंड कफ एक आम बीमारी का इलाज नहीं होता, क्या आप उन लोगों से उम्मीद कर सकते हैं कि जो कैंसर है, जो कि क्लस्टर ऑफ लॉट ऑफ डिसीजेज है, वो लोग वो ठीक कर पाएंगे?